मैं डॉक्टर संदीप आसे, स्वागत है आपका मर्मवेदा कायरोपैथिक अपने चैनल पे। आज अपने यहाँ राहुल जी आए हैं, वो मर्चेंट नेवी में काम करते हैं। सर, आपको क्या तकलीफ होता है? बैक पेन है। ओके। यहाँ तक रेडिएट होता है। ओके। और एक पर्टिकुलर पॉइंट यहाँ तक रेडिएट होता ओके। है। हल्का सा लोअर बैक पेन। लो, कितने दिन से सफरिंग है? ये अभी 3-4 ईयर्स है। ओके। कांस्टेंट अभी थोड़ा कांस्टेंट हो गया यस। तो हम आपका असेसमेंट एक फॉर्म है रहता है, उसका जो आपके बॉडी का स्ट्रक्चर है, कहाँ पोस्टेरिटी है, कहाँ एलिवेशन है, कौन सा नी एक्सटेंडेड है, कौन सा फ्लेक्स है, कौन सा प्रोनेटेड है, कौन सा सुपिनेटेड है, वो सब जांच करेंगे। उसके बाद असेसमेंट में जो फाइंडिंग्स आएगा उसके अनुसार हम आपका मैनिपुलेशन करेंगे। ओके, तो हम पहले असेसमेंट करते हैं। है तो adducted scapula, abducted scapula, head axis moves towards the right side है, नी जो है हाइपर एक्सटेंडेड है राइट साइड वाला, लेफ्ट वाला फ्लेक्स है, और आप देख रहे हो वायरस फॉर्मेशन है थोड़ा सा राइट लेग में। ओके, अब नीचे झुको सर। हाँ, बेंड हो जाओ, जाओ जाओ नीचे। यस, राइट साइड एसआई जॉइंट स्टॉक है। ओके, डिफिकल्टी इन वॉकिंग, बैक देखो, पेन हो रहा है, हैमस्ट्रिंग टाइट है, डिस्क से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आपको। ओके, ये पोस्टीरियर है। ओके, दिस वन शॉर्ट। मिस्टर राहुल का ये असेसमेंट फॉर्म है, आप देख रहे हो पेल्विस पोस्टीरियर है राइट, लेफ्ट एंटीरियर है, शोल्डर डिप्रेस है राइट साइड का, लेफ्ट साइड का एलिवेटेड है, स्कैपुला एडक्टेड है, अबडक्टेड है। ओके, लेफ्ट साइड का नी हाइपर एक्सटेंडेड है राइट साइड के, तो लेफ्ट साइड के फ्लेक्स है। फुट प्रोनेटेड है राइट साइड के, तो लेफ्ट साइड के सुपिनेटेड है। तो ये अल्टरनेशन आया है बॉडी में। असेसमेंट करने के बाद मैनिपुलेशन करते हैं। बॉडी में जो अल्टरनेशन आया है, जो प्रॉब्लम आई है, जो मिस अलाइनमेंट है, उसके हिसाब से आपको मैनिपुलेट किया जाएगा। ओके, ठीक है, ब्रीथ आउट, रिलैक्स। C4 लेवल पे मिस अलाइनमेंट। ओके, डू दैट। Close elbow. Yeah.
gently put on. Gently, very gently. राहुल जी, आफ्टर मैनिपुलेशन हाउ फील यू नाउ? कैसा लग रहा है आपको? बहुत ही अच्छा लग रहा है. एक्चुअली मैं थोड़ा डरा हुआ था जब मैं आया था यहाँ पे बिकॉज ऑफ द क्रैकिंग, बट आपको लगा था क्रैकिंग बहुत पेनफुल होगा. हार्ड है, पेनफुल इट्स अ वेरी पेनफुल जेंटल होगा. प्रोसेस. जेंटल. मैंने एक दो वीडियो देखा है, उसमें बहुत चिल्लाते हैं लोग. तो इट वाज अ वेरी प्लेजेंट एक्सपीरियंस एंड इतनी ज़्यादा क्रैकिंग हुई मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था मेरा बॉडी में इतना क्रैकिंग होगा. बट आई एम फीलिंग much relief from the constant pain, so thank you.